दोस्तों वो भी क्या जमाना रहा होगा जिस जमाने में ट्रक ड्राइवर भाई अपनी गाड़ियों को सेल्फ के बजाय पुली से स्टार्ट किया करते थे, क्योंकि उस जमाने में सेल्फ या बैटरी वगैरह का कोई सिस्टम नहीं हुआ करता था। इसी तरह से गाड़ियों को स्टार्ट करते थे। ट्रक ड्राइवर भी अपने आप को किसी प्लेन के पायलट से कम नहीं समझते थे। बहुत बड़ी वैल्यू होती थी ट्रक ड्राइवर की भी। लेकिन आज के ज़माने में क्या, हर बंदा गाली देकर चलता है। ये कुछ यादें पंजाब के लोग संजय हुए हैं जो अभी भी 1981 मॉडल का ट्रक 2025 में भी रनिंग कंडीशन में है। और आप देख सकते हैं क्या यूरो 6 गाड़ी इस तरह से स्टार्ट हो सकती है।